मोबाइल नंबर 642645099166। एक बार और फिर से बोलता हूँ, JCB ऑपरेटिंग करना मतलब चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। मात्र एक दिन में JCB ऑपरेटर को सुबह आना चरबज्जी कहीं नहीं सिखा सकता। मैं हमारे ऑपरेटर सीनियर ऑपरेटर है, चरबज्जी आना, शाम को चले जाना। उससे मुलाकात ले करता हूँ थोड़ी देर में। वो चंगू मंगोल हिम मार पे चंगू मंगू जो है JCB ऑपरेट करना सीख गया है। और हमारे सीनियर ऑपरेटर से मैं आप लोगों को मुलाकात कराता हूँ। वो थोड़ा बिजी मार चक्कर है, ये कमेंट्री में बैठा है, मतलब वो बोले तो मीटिंग में है, थोड़ी देर में आएगा करीबन। दूसरे वीडियो में आप लोगों को दिखाता हूँ। जब तक इस वीडियो को पूरी तरह से देखें, ये वीडियो नहीं देखा तो कुछ नहीं देखा, ज़िंदगी कुछ नहीं देखा। आप लोगों का ज़िंदगी एक करीबन मैं कह सकता हूँ क्या झंड है दोस्तों, झंड है बाबा जी का झंड। हाँ देख ये खतरनाक ये चक्का एकदम हमारे मैं क्या बताऊँ आज मैं ना मेरे पास शब्द नहीं है क्या करूँ। उठाई का अल्लाह मैं इसके पानी तबाही की थी मैं इसका कल गाड़ी एक नहीं चली थी। मैं इसका मेन ऑपरेटर से मिलाता हूँ दोस्तों। चलिए चलते हैं हमारे मेन ऑपरेटर की ओर। और हमारे मेन ऑपरेटर हमारे पास है, हमारे बस साइड में ही मौजूद है। और मैं ऑपरेटर को मुलाकात करवाता हूँ, इंट्रोडक्शन देता हूँ कि JCB ऑपरेट करना ये हमारे चंगू को सिखाए हैं। उससे मैं आप लोगों को बात कराता हूँ कि क्या जादू जानता है, कि मात्र 4 मिनट में दोस्तों, 4 मिनट मात्र, ज़्यादा नहीं, 4 मिनट में JCB ऑपरेटिंग करना सिखा दो। मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों हमारे सीनियर ऑपरेटर से कि 4 मिनट में ये JCB ऑपरेटिंग करना सीख लीजिए। हाँ तो चलिए दोस्तों चलते हैं हमारे मेन ऑपरेटर के पास। और हमारे मेन ऑपरेटर जो है दोस्तों वहाँ तक फैला दर बे, वहाँ तक फैल जाए माटी है ये तक तो है पगला ये दे हाँ हाँ तो चलिए दोस्तों चलते हैं मेरे मेन ऑपरेटर के पास। मुरुगला इतनी करते तो कहाँ फिर काटते रास्ता। मैं अभी मेन ऑपरेटर के पास ले रहा हूँ जो हमारे सीनियर ऑपरेटर है, उससे आप लोगों को मुलाकात करवाता हूँ। देख सकते हैं आप लोग दोस्तों मैं अपने ये रास्ता बन गया रास्ता पाँच मिनट मात्र। सीधा नहीं पहुँचा मुझे यहाँ गाड़ी खा कहाँ तक मारी